इस वीडियो को देखिए आखिर इस कचरे के ढेर में ये गाय बेचारी क्या कर रही है। दरअसल दोस्तों इस गाय के गले में एक रस्सी बंधी होती है जो काफी टाइट होने की वजह से इसके गले में एक घाव बना देती है, जिसकी वजह से ये कुछ खा भी नहीं सकती। दोस्तों ये जानवर है, कौन इन्हें देखता है, किसको ये अपना दर्द बताए। तभी कुछ देर बाद रेस्क्यू टीम वाले आ जाते हैं और इस गाय के गले की रस्सी को निकालकर इसे गाड़ी में बैठाकर हॉस्पिटल लेके जाते हैं और अच्छे से इसका इलाज कराते हैं और कुछ ही दिनों में ये गाय बिल्कुल ठीक हो जाती है। दोस्तों इन भले लोगों के लिए एक लाइफ तो बनता है।